हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो गाइस, आज का जो वीडियो है वो भी आप लोगों का रिक्वेस्ट रहता है, उसके ऊपर वीडियो बनाते हैं हम। तो आज का वीडियो जो है वो है स्विजिंग चैलेंज का वीडियो, और वही मैं लेके आई हूँ। और ये वीडियो आप लोगों ने बहुत बहुत पसंद किए हो और लाइक कमेंट भी आता है तो अच्छा लगता है गाइस। तो आज भी फिर से हम लेके आए हैं स्विमिंग चैलेंज का वीडियो। तो चलिए गाइस, ज़्यादा देर ना करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और मैं तो इस वीडियो पे बहुत इंजॉय करती हूँ, तो आप लोग भी बताओ आप लोग कितना इंजॉय करते हो। ठीक है, तो स्विमिंग करने के लिए मुझे कुछ तो चाहिए, तो मैंने इसको लिया है, इससे हम करेंगे। ठीक है। एक दो। थ्री। तीन। मतलब मैं एक एक दो बोलती हूँ, फिर थ्री बोलती हूँ। इंग्लिश और मतलब हिंदी ये सब मतलब एक साथ हो जाता है मेरा, तो इसको इग्नोर करें। नहीं हुआ गाइस, फिर से ट्राई करते हैं। नहीं हो रहा है यार, शायद गर्मी की वजह से। गर्मी की वजह से शायद नहीं हो रहा है। तो ये देखिए, इसका ये हालत है, तो इससे तो और नहीं हो पाएगा, तो इसको मैं फेंक देती हूँ। और नेक्स्ट मैं नहीं लूँगी क्योंकि शायद गर्मी की वजह से नहीं हो रहा है। तो गाइस, वीडियो छोटा सा था और मैंने थ्री ही छीक पाई हूँ और बाकी तो नहीं हुआ। तो गाइस, वीडियो छोटा छोटा करके बनाती हूँ क्योंकि बहुत गर्मी है। सर्दी का मौसम जब आ जाएगा तब मुझे वीडियो बनाने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि अभी गर्मी जो ज़्यादा है तो इसलिए थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है गाइस। तो प्लीज़ मेरा ये छोटा सा वीडियो जो था वो आप लोग एंड तक देखें और मुझे सपोर्ट करें। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल कोई नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।